फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं राजमा। तो राजमा बनाने के लिए बहुत ही सिंपल रेसिपी का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। और राजमा को मैंने रात पर भिगो के रखा था, फिर अभी उबाल लिया है। हमने यहाँ राजमा के लिए हैं प्याज, हरी मिर्ची और टमाटर की प्यूरी। मसालों में हम सिंपल घर के मसाले ही यूज़ करेंगे और जितना हो सके इसके सिंपल ही बनाने की कोशिश करेंगे राजमा को, लेकिन देखिएगा आप बहुत ही टेस्टी बनेंगे। यहाँ हमने कढ़ाई में 4 बड़े चम्मच तेल गरम किया है, इसमें हम जीरा डालेंगे। यहाँ तेल हमारा गर्म हो चुका है, हमने इसमें जीरा डाल दिया है। अब हम इसमें एक साथ ही प्याज और मिर्ची डाल देंगे। तो यहाँ हमने प्याज डाल दिया है, मिर्ची डाल दी है। अब हमें इसको जब तक पकाना है तब तक प्याज एकदम ब्राउन ना हो जाए। यही हमारा एक मेजर स्टेप रहेगा इस सब्ज़ी को टेस्टी बनाने के लिए, कि प्याज को हमें एकदम भूनना है। मसाले देखिए हम सिंपल यूज़ कर रहे हैं, लेकिन प्याज को जितना इसमें भूनेंगे उतना ही ज़्यादा टेस्ट आएगा। देखिए प्याज हमारे एकदम भून चुके हैं, ब्राउन होने लग गए हैं। अब इस स्टेज पे आके हम इसमें टमाटर की प्यूरी डाल देंगे। यहाँ पे हमने टमाटर की प्यूरी डाल दी है। अब हमें इसको जब तक पकाना है तब तक तेल थोड़ा ऊपर ना आ जाए। टमाटर बिल्कुल पकने के बाद तेल अपने आप ऊपर आ जाएगा। यहाँ टमाटर हमारे पकने स्टार्ट हो गए हैं, ऑयल ऊपर आना चालू हो गया है, ऑयल सेपरेट हो रहा है। तो इस स्टेज पे आके हम इसमें मसाले डाल देंगे। मसालों में हम डालेंगे हल्दी, धनिया पाउडर, पिसी हुई लाल मिर्च, हमें नमक भी इसमें साथ डाल देना। नमक आप अपना टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। तो मसाले हमारे पक चुके हैं, भुन चुके हैं एकदम अच्छी तरह से। तो हम इसमें पानी डाल देंगे। अब जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारी ग्रेवी पक चुकी है, पकने लग चुकी है। तो अब इसमें हम डाल देंगे राजमा। और राजमा में जो पानी बचा था उबालने के टाइम, वो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ ताकि थोड़ा कलर और अच्छा फ्लेवर आए। अब इसको आपको 10 मिनट तक ढक के पकाना है। उसके बाद हरा धनिया डाल के आप इसको फिनिश कर सकते हैं। यहाँ राजमा को मैंने 10 मिनट तक पका लिया है। अब मैं इसमें हरा धनिया डाल के इसे फिनिश करूँगा और ये रेडी है।